हेलो गाइस, वेलकम बैक विद अनदर वीडियो। आज मैं आपको बताऊंगा एलजी की टॉप लोड वॉशिंग मशीन के बारे में, जिसकी कैपेसिटी है 10 kg और मॉडल नंबर है T1084FES5A। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। तो सबसे पहले आगे ये इसका जो मॉडल है उसकी आउटर लुक के बारे में बात करते हैं। अगर आउटर लुक की बात करें तो इसमें हमें फुल स्टेनलेस स्टील की बॉडी मिलती है इस मॉडल में विद ब्लैक ग्लास डायमंड। एंड सबसे बड़ी बात इसमें क्या है, ये डायरेक्ट ड्राइव है। डायरेक्ट ड्राइव का हमें क्या बेनिफिट है, इसका में क्या होता है कि ड्रम और मोटर में सीधा कनेक्टेड होती है रॉड, इसमें कोई बेल्ट वगैरह नहीं होती। और ये 6 मोशन है, मतलब कि ये कपड़ों की धुलाई 6 तरह की मोशन के साथ करता है विद वेव फोर्स एंड फिल्टर फ्री टेक्नोलॉजी एंड स्मार्ट थिंक है जो इसकी ऐप होती है, उससे हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। और आपके स्मार्टफोन में वो डाउनलोड हो जाती है, एंड्रॉयड में भी और एप्पल में भी। और इसके अंदर की लुक की बात करें तो आपका जो इसका सारा ड्रम है जो स्टेनलेस स्टील का है और कंपेलर भी है, वो भी आपको स्टेनलेस स्टील का ही मिलेगा। काफ़ी अच्छी लुक पड़ती है इसकी और कैपेसिटी भी काफ़ी अच्छी है। और ये यहाँ पर आ गया आपका डिटर्जेंट बॉक्स और साथ में जेट स्प्रे आ गया विद हाइड्रोलिक क्लोजिंग डोर आ गया। तो बस ये तो था इसकी आउटर के बारे में। अब मैं आपको बताऊंगा इसके फीचर्स के बारे में। सबसे पहले तो हम वॉशिंग मशीन को ऑन कर लेते हैं। तो ये चल गई आपकी वॉशिंग मशीन, ऑन हो गई है। आपको दिखा रही है वाटर लेवल, वॉश, रिंजिंग, स्पिनिंग एट्सेट्रा। और साथ में इसमें आपको क्या मिलता है, ये जो है स्टीम। आपको इस मॉडल में ये जो इसकी एक हीटर इनबिल्ट है, तो आपको इसके साथ स्टीम भी मिलती है। ये स्टीम काम करेगी जब आप सेलेक्ट करेंगे प्रोग्राम ये वाली साइड में, नॉर्मल, वाइटनिंग एंड एलर्जी के। ये तभी इन तीनों प्रोग्राम में ये जो है स्टीम आपकी चलेगी। और उसके बाद बताते हैं हम आपको रिमोट स्टार्ट। ये रिमोट स्टार्ट आपको जब आपने वॉशिंग मशीन को अपनी ऐप के थ्रू यूज़ करना है तब आपके काम आएगी। आपने इसको 3 सेकंड के लिए दबाना है। ये देखिए इस पे स्टार का ऑप्शन दे रखा है, तो यहाँ पर लिखा हो एक्स्ट्रा फंक्शन होल्ड 3 सेकंड। तो ये क्या करेगी, अपने यहाँ पर वो वाईफाई की लाइट जो ब्लिंक करेगी, तो उससे आप हॉटस्पॉट को ऑन करके इसके मॉडल को आपके मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हो। आप इसको वॉशिंग मशीन को अपने मोबाइल ऐप से भी यूज़ कर सकते हो। इस वॉशिंग मशीन का ये बेनिफिट आपको है कि इसकी ऐप के साथ आप वॉशिंग मशीन को वर्ल्ड में कहीं पर बैठकर भी आप यूज़ कर सकते हैं। वैसे उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, बट कंपनी ने आपको एक बेनिफिट दिया है। तो आगे बढ़ते हैं इसके साथ। उसके बाद आ गया जी टाइम डिले फॉर टाइम। आपको अगर आपने टाइम लगाना हो, आपने रात को कपड़े डालते हो तो सुबह धोने, उसकी उस अकॉर्डिंग आप जितना मर्जी टाइम लगा सकते हैं। उसके बाद आ गया जी सोक, कपड़ों को भिगोने के लिए अगर उसमें ज़्यादा गंदगी है। हॉट वॉश क्या करेगी, हॉट वॉश को आप अगर आपने हीटर नहीं यूज़ करना है अपनी वॉशिंग मशीन का, आपके पास एक अलग से कोई गीज़र लगा हो, तो वो हॉट वॉश क्या करेगा, उस इनलेट से गर्म पानी को अंदर लाएगा, ना कि ये अपना खुद का जो इसमें हीटर लगा है वो यूज़ करेगा। तो ये आउटो के लिए यूज़ होता है। वॉश वाटर लेवल कपड़ों के अकॉर्डिंग 4 पर, 5 पर, 6 पर, तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। वॉश टाइमिंग 17 मिनट, 19 मिनट, 21 मिनट, मैक्सिमम आप 25 मिनट तक लेकर जा सकते हैं। उसके बाद आ गया जी रिंजिंग, कितने टाइम आपको चाहिए, 1 2 3 4। वैसे 2 टाइम बहुत होता है आपके कपड़ों के लिए। और ये स्पिनिंग की स्पीड आ गई लो, हाई, अल्ट्रा एंड एयर ड्राई। एयर ड्राई में इसकी जो आरपीएम है काफ़ी बढ़ जाती है वॉशिंग मशीन की, तो जल्दी कपड़े सूख जाते हैं। आपने ये देखिए यहाँ पर, जहाँ पर 2 प्रोग्राम के ऑप्शन दे रखे हैं, एक तो लेफ़्ट साइड है और एक राइट साइड में। अगर आपने स्टीम नहीं यूज़ करनी है तो आपने प्रोग्राम इस वाले साइड पर लाकर सिलेक्ट करना है। जहाँ पर स्कूल के डोब है, डेली के टब क्लीन, डाउनलोड साइकिल, ये आपकी स्मार्ट ऐप से होगा। तो नॉर्मल
जैसे कि हम नॉर्मल वॉशिंग करनी तो आपने यहाँ पर ही सिलेक्ट करना है, अपने ये वाला नॉर्मल नहीं सिलेक्ट करना। अगर आप स्टीम नहीं चाहते तो ये वाला नहीं, तो इधर वाला आपने सिलेक्ट करना है, राइट साइड वाला। और स्मार्ट डायग्नोसिस आपको मिलता है। स्मार्ट डायग्नोसिस या तो डिटेक्ट कर लेती है वॉशिंग मशीन में कोई अगर प्रॉब्लम आ रही है तो ये कॉल सेंटर पर क्या करेगी, फैक्स मशीन की तरह ही आपको करेगी, सिग्नल सेंड करेगी, और इसमें जो भी प्रॉब्लम होगी कंपनी को अपने आप पता लग जाएगा, और टेक्नीशियन वही पार्ट आपके पार्ट्स और स्पेयर पार्ट जो भी इसको ज़रूरत है वही साथ में लाएगा। तो आपको मैं एक छोटा सा डेमो बताता हूँ इसकी वॉशिंग का। तो ये लीजिए, मैंने डेमो के लिए इसमें थोड़े से कपड़े ऐड कर दिए हैं और इसमें डिटर्जेंट भी डाल दिया है, थोड़ा सा डाला, ये सिर्फ डेमो के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो अब आप इसको पहले तो आप स्टार्ट कीजिए अपनी वॉशिंग मशीन को। तो ये लीजिए स्टार्ट हो गई है। अब आपने क्या करना है, चाहे तो आप इसको सेमी ऑटोमेटिक की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने फंक्शन देखिए, आपने अकॉर्डिंग इसको वॉशिंग करनी है कपड़ों की भी, कितना पानी इसमें ऐड करना है, मैक्सिमम टैप पर जाकर ये नीचे आ जाएगी। और वॉशिंग का टाइम कितना रखना है, रिंजिंग कितने बार करनी है, और स्पिनिंग की स्पीड क्या रखनी है। तो ये तो था आपके सेमी ऑटोमेटिक की तरह। अगर आप इसको फुली ऑटोमेटिक की तरह भी यूज़ करना चाहते हो तो आप कैसे करना है, एक बार मैं इसको ऑफ कर मैं आपको बताता हूँ। आपने जस्ट ये स्टार्ट और पॉज वाला बटन को अपने 3 सेकंड के लिए ही बस दबा कर रखना है। ये लीजिए, वॉशिंग मशीन ने इसका वेट सेंस करना स्टार्ट कर दिया है। तो ये अपने अकॉर्डिंग ही अपने आप ये टाइम सेट करेगी कितने टाइम इसको वॉशिंग, रिंसिंग एंड स्पिनिंग को चाहिए। ये सिर्फ डेमो के लिए अब मैंने आपको बताया है, आप शायद नहीं देख पा रहे हो, ड्रम थोड़ा वेट सेंस कर रहा है घूमकर। बस ये 1 आधे मिनट में ये स्टार्ट हो जाएगी घूमना। तो ये लीजिए, इसने 52 मिनट का मैक्सिमम टाइम इसने बताया है, जिसमें 14 मिनट की वॉशिंग होगी। और पानी आप देख सकते हैं कितना कम इसमें यूज़ किया, क्योंकि कपड़े थोड़े ही थे। तो रिंसिंग 2 टाइम होगी और सुखाने की टाइम है जो हाई पर रहेगा। तो ये ऑटोमेटिकली वर्क करने लगी है। आप इस सभी को आप अपने टाइम डिले के साथ भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप अपने कपड़े को रात में रख कर और सुबह धोना चाहते हो तो वह आप ऐसे भी कर सकते हैं। तो ये तो था हमारा डेमो। अब ये वॉशिंग मशीन पानी ऐड कर रही है, ये देखिए ड्रम इसमें घूम रहा है। सो ये तो था डेमो, हम इसको करते हैं ऑफ।